मैं बिहार का निवासी हूँ, ये साफ-साफ क्लियर है। और मेरे को एक स्थान से दूसरे स्थान जाने में लगभग 1 किलो मान लेते हैं 1 किलोमीटर। मेरे को जाने में लगभग 10 से 15 रुपया लगेंगे। चाहे बारिश आवे, चाहे आंधी या तूफान आवे, 10 से 15 रुपया फिक्स है। लेकिन भारत का एक ऐसा शहर है जिसे आप आईटी हब के नाम से जानते हैं। मैं ये समझ सकता हूँ कि आप समझ गए होंगे। वो और कोई नहीं, बेंगलुरु की मैं बात कर रहा हूँ। बेंगलुरु में अगर आप 1 किलोमीटर एक स्थान से दूसरे स्थान जाओगे तो वहाँ पर जो टोटो का किराया पता है कितना है? भाई, एक दिन की एक गरीब की सैलरी होती है, ठीक है, 425 रुपया सिर्फ 1 किलोमीटर एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के लिए लगते हैं।